रोज़े की हालत में बलगम आया जो सर्दी से होता है, अब अगर उसको किसी ने हलक में दोबारा निगल लिया, अंदर ले लिया, तो इससे रोज़े का क्या हुक्म होगा? जवाब यह है कि अगर वो बलगम मुंह भर कर है और जानबूझकर उसने हलक के अंदर निगल लिया तो इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाहि अलैहि के नज़दीक रोज़ा टूट जाएगा। लिहाजा इससे एहतियात करना चाहिए। लेकिन उमूमी तौर पर बलगम इतनी ज़्यादा मिक़दार में नहीं होता है जिसको मुँह भर कहा जा सके, तो उसको अगर किसी ने निगला तो उससे रोज़ा नहीं टूटेगा, लेकिन उससे एहतियात करने की ज़रूरत है। सफाई का एहतमाम, नज़ाफ़त का एहतमाम करने की ज़रूरत है।